लोग कहते हैं मेरे चेहरे पर मुस्कान बहुत है, इस धुएं में मेरी पहचान बहुत है। निराशा तो काफी है मेरी कश्ती में, लेकिन इस कश्ती को लड़ने के अरमान बहुत है। नाउम्मीद तो हुआ हजारों मर्तबा, मगर इस दिल में उम्मीदों के मकान बहुत हैं। टूटे पत्तों से ख्वाब सजाने वाला में सूखे पत्तों पर मुझे आन बहुत है। दो लफ्जों में बंटे मेरे अक्षर देखो, इस नाचीज का यहाँ नाम बहुत है। मेरी कोशिश हारी कितनी मर्तबा, मगर हर कोशिश पर मुझे गुमान बहुत है। अगर आप एक पेंसिल बनकर किसी की खुशी ना लिख सको, तो कोशिश करो कि एक अच्छा रबर बनकर किसी का दुख मिटा सको।